अरे पापा की चाबी गिर गई। अरे पापा सुनो, चुपचाप बैठे रहे। अरे मैं आपकी उल्टा मदद कर रही थी, लेकिन छोड़ो, जाने दो, मुझे क्या। अरे मेरी चाबी कहाँ पर चली गई, तुमने देखी क्या? हाँ मैंने देखी थी। अच्छा पर अभी चाबी कहाँ पर है? मुझे पता है लेकिन मैं नहीं बताऊंगी, क्योंकि मैंने पहले बताने की कोशिश की थी। प्लीज बेटा बता दो। मैं नहीं बताऊंगी, मैंने पहले बताने की कोशिश की थी। अरे पापा जी मैं आ गई, गले मिलो, चलो मैं चलता हूँ। अरे पापा तो बिना गले लगे ही चले गए। आप हमेशा ऐसा ही करते हो, मैं आपको देख लूंगी। जाओ, मैं आपसे बात नहीं करती। अरे बेटा मैं मजाक कर रही थी। हाँ पर मैं मजाक नहीं करती।